नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम सुबोध कुमार मंडल है और सुबोध कोचिंग सेंटर एनजेपी में आपका स्वागत है। जैसे कि आप सबको पता है कि रेलवे ग्रुप डी का एग्ज़ाम टेंटेटिव डेट आ गया है और नवंबर महीने में एग्ज़ाम होगा। तो उसी से रिलेटेड मैं रेलवे ग्रुप डी स्पेशल बैचेस स्टार्ट करने वाला हूँ। एक महीने में मैं आपको पूरा स्ट्रेटजी बताऊंगा, रणनीति बताऊंगा कि कैसे आप तैयारी करके 100% पास हो जाएंगे। इसकी गारंटी मेरी है। धन्यवाद।